हेलो प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे विल्ड एनिमल्स नेम। तो चलिए वीडियो की स्टार्ट करते हैं। प्यारे बच्चों, यह है डॉग। डॉग को हिंदी में क्या बोलते हैं बच्चों? कुत्ता। प्यारे बच्चों, यह है डियर। डियर को हिंदी में बोलते हैं हिरन। प्यारे बच्चों, यह है कैट। कैट को हिंदी में बोलते हैं बिल्ली। प्यारे बच्चों, यह है बफेलो। बफेलो को हिंदी में बोलते हैं भैंस। प्यारे बच्चों, यह है काऊ। काऊ को हिंदी में क्या बोलते हैं बच्चों? गाय। प्यारे बच्चों, यह है डंकी। डंकी को हिंदी में क्या बोलते हैं बच्चों? गदहा। प्यारे बच्चों, यह है हॉर्स। हॉर्स को हिंदी में बोलते हैं घोड़ा। प्यारे बच्चों, यह है सीप। सीप को हिंदी में बोलते हैं मेढ़। प्यारे बच्चों, यह है टाइगर। टाइगर को हिंदी में बोलते हैं चीता। प्यारे बच्चों, यह है फॉक्स। फॉक्स को हिंदी में बोलते हैं लोमड़ी। प्यारे बच्चों, यह है लायन। लायन को हिंदी में बोलते हैं प्यारे बच्चों शेर। प्यारे बच्चों, यह है ज़ेब्रा। ज़ेब्रा को हिंदी में बोलते हैं प्यारे बच्चों टिकटिकदार घोड़ा। प्यारे बच्चों, यह है याक। याक माने हिंदी में दरियाई घोड़ा। प्यारे बच्चों, यह है कैमल। कैमल को हिंदी में बोलते हैं प्यारे बच्चों ऊंट। प्यारे बच्चों, यह है कंगारू। कंगारू को हिंदी में बोलते हैं प्यारे बच्चों कंगारू। प्यारे बच्चों, यह है जिराफ। जिराफ को हिंदी में बोलते हैं प्यारे बच्चों जिराफ। प्यारे बच्चों, यह है एलिफेंट। एलिफेंट को हिंदी में क्या बोलते हैं बच्चों? हाथी।